बताइए, आप नए उम्र के बच्चे हैं, हाँ जी। आप क्या करते हैं? मैं पहले काम की लेबर मजदूरी करता लेबर मजदूरी। इस दर्द ने लेबर मजदूरी छुड़वा दी होगी? छुड़वा दिया। हाँ। डॉक्टर ने कह दिया होगा बेड रेस्ट करो। हाँ, बेड रेस्ट बोले थे, मैंने किया भी था एक महीने। 1 महीने किया था। हाँ। फिर क्या बोला? फिर डॉक्टर ने बताया था कि ऑपरेशन करना है, तो मैंने छोड़ दिया और इलाज ही नहीं करा। अच्छा, ऑपरेशन बोल दिया, तुमने कुछ नहीं कराया? नहीं, इलाज ही छोड़ दिया। दर्द ही झेलते रहे फिर? दर्द झेल रहे थे। जब आप देखे यूट्यूब में, फिर मैंने चेक किया तो मैं सोचा अब ऑपरेशन कराना नहीं, एक बार आपके पास आना है। हमारे पास एक बार आ जाए। तो क्या हमारे पास आने के बाद में आपको कैसा लगा? हमको आने के बाद बहुत अच्छा लगा, बहुत बढ़िया। हमको अभी भी लग रहा है जैसे बैठने में, और सोते भी हैं तो इतना दिक्कत नहीं। तो पहले सोने में दिक्कत होते थे, चलने में, बैठने में भी दिक्कत, चलने में भी दिक्कत होते थे। अभी उतना प्रॉब्लम नहीं है। कहीं कोई प्रॉब्लम आ रही है? नहीं, झुकने में? झुकने में भी नहीं आ रही है। नहीं आ रही। ये दर्द है कहीं? नहीं, इसमें तो दर्द नहीं थे, सिर्फ इसी में थे। कमर में था? कमर में। अब तो नहीं है? अब तो नहीं। अब हमारे इलाज से खुश हैं? बहुत खुश अब कोई ऑपरेशन कराने की जरूरत तो नहीं पड़ेगी? नहीं, अब जरूरत हैं? नहीं। कहीं ऑपरेशन मत करना। आप जो भी काम करते हो अपने लेबर मजदूर जो भी करते हो वो काम करना, ठीक है? ठीक। आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है।